चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस बस आज की वीडियो के लिए इतना ही। बाकी सारे साउंड इफेक्ट्स मैं आपको आने वाली वीडियोस में दिखा दूंगा। एंड यस, ये जो मैंने टेम्पलेट्स यूज़ करे उसका आइडिया आपको कैसा लगा वो कमेंट्स में जरूर बताना। इनका डाउनलोड लिंक मैं आपको मतलब ये वीडियो डालने के कुछ 3-4 घंटे के बाद दे दूंगा, आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड यस, वीडियो अच्छी लगी हो तो क्या करना पता है, बताता हूँ। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जल्दी से जाकर एक लाइक बटन ठोक दो। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी को जरूर दबा देना। हम मिलेंगे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।